हाय दोस्तों, मैं एक बार फिर आपके साथ लेके आया हूँ आपके लिए बर्चेस बाय रॉबर्ट फ्रॉस्ट की पोएम है। बर्चेस का मतलब होता है दोस्तों डालें। अब यहाँ पे क्या है, अब इस कविता में मैं आपको बता दूँ इसमें क्या है कि एक कवि है यहाँ पे, वह झुके हुए पेड़ों को जब देखता है तो उसे अपने बचपन की यादें आ जाती हैं। हम लोग भी अगर देखें बचपन को, सोचे तो कैसे पेड़ों में लटका करते थे, पेड़ पे चढ़ के उछल कूद किया करते थे, एक खेल हुआ करता था पेड़ पे चढ़ के, लब्बो डोरैया जिसको बोलते थे, या दूसरा गेम आप लोग दूसरा भी बोलते होगे उसे, पेड़ से चढ़ के कूदना, उस लकड़ी को पकड़ के भागना, चूमना। तो ऐसे ही याद उसको इस यहाँ पे कवि को आ जाती है। कैसे, जैसे वह जब झुके हुए पेड़ों को देखता है तो सोचता था ऐसे ही मैं झुके हुए पेड़ों की डालों को पकड़ के झुका लिया करता था और ऊपर उछल जाया करता था, फिर से नीचे झुकाता था और ऊपर से उछल जाता था। तो इसी तरह से दोस्तों इस समरी है इसकी, इसी तरह से यहाँ बताया गया है। देखते हैं दोस्तों, When I see birches bend to left and right across the line of straighter darker trees, I like to think some boys been swinging them, but swinging does not bend them down to stay as icy stone do. Often you must have seen them loaded with ice a sunny winter morning after a run. They click up upon themselves as the breeze rises and turn many colored as the steel cracks and crevices their enamels. Soon the sun's warmth make them set crystal shells shattering and avalanching on the snow crust. Such heaps of broken grass to sweep away, you would think the inner dome of heaven had fallen. They are dragged to the withered bracken by the load, and they seems not to break through once they and brought. So low for long, they never right themselves. You may see their trunks arches to in the woods, years afterwards, trailing their leaves on the ground like girls on hands and knees that throw their hair. अब यहाँ पे क्या है, ऐसे मतलब उस बात कर रहा है कि अपने बालों को जैसे लड़कियाँ जो गर्ल्स होती हैं खुलाती फैलाती हैं, इसी तरह से यहाँ पे भी फूलों की पत्तियाँ बिखरी पड़ी हैं सुखाने के लिए। जैसे बाल क्या होते, लड़कियाँ जब बाल धुलती हैं ना तो क्या होता है, अपने बालों को ऐसे फैला लेती हैं बिल्कुल, उसी तरह से पेड़ों की पत्तियाँ नीचे पड़ी हुई हैं। बिफोर देम ओवर देयर हेड्स टू ड्राई इन द सन, बट आई वॉज गोइंग टू से वेन ट्रुथ ब्रोक इन विथ ऑल हर मैटर ऑफ फैक्ट अबाउट द आइस स्टॉर्म, आई शुड प्रीफर टू हैव सम बॉय बेंड देम। एज ही वेंट आउट एंड इन टू फेच द काउस, सम बॉय टू फॉर फ्रॉम टाउन टू लर्न बेसबॉल, हुज ओनली प्ले वॉज वॉट ही फाउंड हिमसेल्फ समर और विंटर एंड क्लाउड प्ले एलॉन। वन बाई वन ही सबड्यूड हिज फादर ट्रीज बाई राइडिंग देम डाउन ओवर एंड ओवर अगेन, until he took the stiffens out of them and not one but hung limp. Not one was left for him to conquer. He learned all there was to learn about not launching out too soon and so not carrying the tree away clear to the ground. He always kept his pace. To the top branches climbing carefully with the same pains you used to fill a cup up to the brim and even above the brim. Then he flung outward feet first with a swish, kicking his way down through his air, the air to the ground. So was I once myself a swinger of birches, and so I dream of going back to be. It's when I am weary to considered action and life is too much like a pathless sword where your face burns and tickles with the cobwebs broken across it, the one eye is weeping from a twinks having lashed across it open. I would like to get away from earth awhile and then come back to it and begin over. May not fate willfully misunderstand me and half grant what I wish and snatch me away. Not to return earth's the right place for love, I don't know where its
Likely to go better, I would like to go by climbing a birch tree and climb back branches up a snow white trunk towards heaven till the tree could bear not more but dipped its top and set me down again. That would be good, both going and coming back. Once could do worse than be a swinger of birches. अब यहाँ पे कवि क्या है, यहाँ पे कवि बहुत ज्यादा उत्साहित हो रहा है, पेड़ों को देख के ऐसे कहता है कि ये जरूर यहाँ बच्चे खेलने आए होंगे। लेकिन वो क्या रियल क्या था कि वो बर्फ के कारण, जब बर्फ इतनी ज्यादा गिरती है तो बर्फ, जहाँ पे बर्फ ज्यादा बर्फबारी होती है वहाँ क्या होता है, बर्फ पेड़ों पे बहुत ज्यादा गिरती है, पेड़ों पे पत्तियों पे जम जाती, तो उसकी वजन की वजह से वो पत्तियां पेड़ की डालियां झुक जाती हैं। लेकिन कवि को यहाँ क्या लग रहा है कि बच्चे यहाँ आए होंगे, बच्चों ने गिराया होगा जरूर, ये निश्चित ही बच्चों का काम है। तो उसके बारे में दोस्तों देखते हैं आगे, इसका अर्थ देखते हैं, समरी देखते हैं। यहाँ कवि हमें बताता है, कवि हमसे कहता है, क्या कहता है कि जब हम बच्चे थे तो किस तरह से पेड़ पर लटक लटक कर झूला झूलते थे। यहाँ इस कविता में एक लटकती हुई डाली को देखकर उसे अपना बचपन याद आ जाता है और वह उसमें खो जाता है। कवि कह रहा है कि जब मैं पेड़ की झुकी हुई डाली को देखता हूँ तो ऐसा लगता है, ऐसा सोचता हूँ कि कोई बच्चा इसमें झूल कर गया होगा, लेकिन यह सच नहीं, यह सच यह है कि इन डालियों को किसी बच्चे ने या बच्चों ने नहीं झुकाया है, यह तो बर्फ के कारण, बर्फबारी के कारण नीचे झुक गई हैं। आपने कई बार देखा होगा कि उन्हें नीचे झुके हुए, जैसे पेड़ की डालियों को हम लोग बहुत बार नीचे झुके हुए देखते हैं, और दो पैर होते ही वह उप सीधी सी हो जाती है। क्यों? क्योंकि जब सूर्य की रोशनी होती है तो वो बर्फ़ पिघल कर नीचे गिर जाती है और पेड़ हल्के हो जाते हैं और सीधे हो जाते हैं, सीधे जाते हैं क्योंकि उसकी बर्फ़ पिघल जाती है और सीधी हो जाती है। और जब तेज़ हवाएं चलती है तो पेड़ इधर उधर हिलते हैं और आपस में टकराते हैं और तरह तरह की आवाज़ें आती हैं और उनके पेड़ों के ऊपर चढ़ी परत, अब यहाँ पे बर्फ़ की बात कर रहा है और पेड़ों के ऊपर की बात कर रहा है, जो पेड़ों के ऊपर चढ़ी परत होती है बर्फ़ की और सूर्य की गर्मी के कारण जल्दी क्रिस्टल के सेल्स को गला देती है और सूर्य की गर्मी के कारण हिमस्खलन हो जाता है और बर्फ़ गिरने लगती है। जैसे जो पेड़ों के ऊपर परत होती है सूर्य की गर्मी के कारण पिघल पिघल कर नीचे गिरने लगती है, मानो ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग के अंदर का इनर डोम गिर गया हो। कई बार बर्फबारी इतनी अधिक हो जाती है कि पेड़ों की डालियाँ वजन के कारण टूट टूटने सी लगती हैं, ऐसा लगता है कि वो टूट जाएंगी लेकिन वो टूटती नहीं है। आप देखेंगे यदि आप ऐसी जगह घूमने जाते हो कहीं पर, आप देखोगे कि पेड़ों की डालियां धनुष के आकार की हो जाती हैं, कई वर्षों तक अगर लगातार इसी तरह से बर्फ बारिश होती रहे तो वो उसी आकार में तब्दील हो जाती हैं। उस समय जैसे हम लोग शिमला मसूरी अगर कहीं घूमने जाएंगे या ऐसी जगह कहीं जाते हैं जहाँ पे बर्फबारी होती है, तो वहाँ ऐसी आपको सिचुएशंस पेड़ों की आपको काफ़ी बार देखने को मिली होंगी। आप लोग कई लोग हैं इसमें से जो मेरे वीडियो को देख रहे हैं, वो गए भी होंगे ऐसी जगह पे। उस समय पेड़ अपनी पत्तियों को जमीन पर गिरा देते हैं, मानो ऐसे बिछा देते हैं जैसे कुंवारी लड़कियां अपने बालों को धुलने के बाद सूखने के लिए अपने पैरों पर बिछा देती हैं। ठीक उसी प्रकार पेड़ों ने अपनी पत्तियों को बिछा दिया है। जब इस बात का पता चला कि ये सब बर्फबारी के कारण हुआ है, तो भी मेरा मन ये कह रहा है, मेरा मन नहीं मान रहा है, मेरा मन क्या कह रहा है कि नहीं, ये काम बच्चों का ही है, वो या तो वहाँ फुटबॉल खेलने गए होंगे या तो वहाँ गाय चराने गए होंगे, तो वहाँ पे गाय चराने के लिए गए होंगे तो वहाँ खेले होंगे, या तो वो बेसबॉल खेलने गए होंगे, यही कारण है, ये तो वही बच्चे झूले होंगे, शायद उन्हें अपने बचपन की यादें आ जाती हैं। और कहते हैं कि वे पेड़ जो उनके पिताजी ने लगाए थे, वे बच्चे उन पर बार बार चढ़ चढ़ कर उनकी कठोरता को ख़त्म कर देते हैं और उन्हें झुका देते हैं। कैसे बना देते हैं, हम लोग जब खेलते हैं पेड़ों पर चढ़ के तो बच्चे बच्चे होते हैं, वो किसी ने भी लगाए हैं वो तो उस पर झूलेंगे ही, और उन्हें ऐसा बना दिया है, उन बच्चों ने सभी पेड़ों को लंगड़ा मतलब झुका दिया, लंगड़ा बना दिया है, अपने पिता के लिए एक भी पेड़ नहीं छोड़ा उन्होंने, वो सब चीज़ें वहाँ सीखी हैं। अब बच्चे क्या होते हैं, हम लोग कैसे सीखते हैं, कभी पेड़ पे चढ़ते हैं तो गिरते हैं, फिर चढ़ने का प्रयास करते हैं, पेड़ पे डाली को लटकना, उस पे ऊपर चढ़ जाना, जब डाली ऊपर जाती है तो ऊपर चढ़ जाना, फिर पैरों को फोल्ड करना, फिर नीचे आना, कैसे जो सारी चीज़ें हम लोग वहाँ सीखते हैं वही सारी चीज़ें कवि ने भी वहाँ सीखी हैं। वहाँ सारी चीज़ें सीखी हैं, वह हमेशा ऊपर की शाखाओं को नहीं देखते थे, एक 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 कप, जैसे कप होता है ना, कप को ऊपर तक भर देते हैं तो क्या होता है, एक गोला जैसा बन जाता है, उसी तरह वो बाहर की तरफ उछल जाते हैं। अपने पहले वो अपने पैरों को फोल्ड करते हैं, झटका मारते हैं, फिर पैरों को हवा में झुलाते हैं, मैं ऐसा था जब मैं बहुत, अब कह रहा है कि ऐसे ऐसे मुझे याद आ रही है, अब क्या कह रहा है कि अब मैं बहुत थक गया हूँ, मैं झूलना चाहता हूँ, मैं झूलना चाहता हूँ। हमारी ज़िंदगी इसी तरह से है, जैसे पथलेस हो गई है, जैसे जंगल होता है ना उसमें कोई रास्ता दिखाई नहीं देता, उसी तरह से हमारी ज़िंदगी हो गई है।
कि कोई रास्ता नहीं दिखाई देता। अब जंगल में जब हम लोग होते हैं तो क्या करते हैं, कभी कभी जंगल में जाते हैं या खेतों में कभी हम लोग होते हैं तो आँख में कुछ लग जाता है, तो एक आँख में कुछ लग जाता है तो क्या उससे आंसू निकलने लगता है। वन आई वीपिंग की यहाँ पे बात की गई है, तो वही कि एक आँख से आंसू निकलने लगता है, और कभी कभी एक आँख रोती भी है, मतलब जब कुछ लग जाता है हमारी आँख में तो वो आँख रोने भी लगती है। ठीक इसी प्रकार हमारी ज़िंदगी, इसमें बहुत सारी उलझने और कष्ट होते हैं, फिर भी हम जीते रहते हैं, उन्हें सहते रहते हैं। कवि यहाँ कह रहा है कि मैं कुछ समय के लिए पृथ्वी से वापस जाना चाहता हूँ, मतलब वापस वहाँ वापस जाना चाहता हूँ, फिर वापस आके वापस जाना चाहता है कहाँ, उस जगह जहाँ पे वो खेल सके, पेड़ों पे आराम से कूद कूद के खेल सके, जहाँ पे मुझे वो ऐसी जगह ले जाए जहाँ शांति हो। मैं शांति चाहता हूँ पर मैं ये नहीं जानता कि वो कहाँ और कैसे मिलेगी, लेकिन मैं ऐसी जगह जाना पसंद करूँगा जहाँ पेड़ों की शाखाएं हों, जो नीचे झूल रही हूँ, नीचे लटक रही हूँ, मैं उनके ऊपर चढ़ूंगा और इतना ऊपर तक जाऊंगा, चढ़ता रहूंगा जब तक कि डाली आसमान तक ना पहुंच जाए, मतलब जब तक स्वर्ग तक मुझे उछाल ना दे, क्योंकि ऊपर जाना और नीचे आना दोनों मुझे आनंदित करेंगे, प्रसन्नता देंगे। एक आदमी बहुत खराब भी कर सकता है, क्योंकि ऐसा करने से पेड़ खराब होते हैं, बोला कि अगर इस तरह से ऐसा करेंगे तो पेड़ खराब हो जाते हैं, तो एक आदमी ऐसा पेड़ों को खराब भी कर सकता है, क्योंकि ऐसा करने से पेड़ खराब होते हैं। क्यों? पेड़ों पर झूलने वाला होना एक बड़ी बात है, क्योंकि जो पेड़ों पे झूलते हैं टाइम निकाल के वो भी एक बड़ी बात है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ दोस्तों बताई गई हैं, तो इस तरह से ये हमारी पोयम भी समाप्त होती है। मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि आपके वीडियो के अपडेट्स मिल जाए, और अब आगे के जो ग्रामर पोर्शन होगा हम आपको ग्रामर पोर्शन की तरफ अब धीरे धीरे ले चलेंगे और ग्रामर पोर्शन भी आपको सिखाएंगे। तो थैंक्स अ लॉट माय डियर फ्रेंड्स, गुड बाय।